दोस्तों, ये एक जेब्रोनिक्स का 4.1 होम थिएटर है। आप साउंड सुन पा रहे हैं, खर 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 खर, यही है इसका प्रॉब्लम। इसके बेस ऊपर से साउंड आती है। ये होम थिएटर का आम प्रॉब्लम है, ये कोई बात नहीं है, चुटकी में सुलझाएंगे हम। अब देखते रहिए। पहले इसका बैक कवर को खोलना है। दोस्तों, ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना, और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबाना। बेल आइकन दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना, क्योंकि मेरे हर वीडियो पाने के लिए। दोस्तों, ये 4.1 है, इसलिए इसके अंदर 3 ठो आईसी है। 2 आईसी लेफ़्ट राइट 2 चैनल के लिए और एक बेस के लिए। किसी किसी में 2 आईसी होते हैं बेस के लिए, इनमें एक ही आईसी है। अगर 2 है तो 2 आईसी को एक साथ बदलना पड़ेगा, और एक है, एक आईसी को बदलना है आप लोगों को। इसे खोल के फेंक दीजिए और नया आईसी लगाइए। और हाँ, आईसी क्वालिटी ही लगाना, क्योंकि अगर क्वालिटी नहीं होगा तो लास्टिंग नहीं होगा, आईसी जल जाएगा। दोस्तों, ये एक प्रैक्टिकल वीडियो है, अब देखिए और जानिए। ये है नया आईसी, इसे इस बोर्ड में इंस्टॉल करना है। मैंने इसे लगा दिए हैं, देखिए। आप इसे बजा के देखना है क्या साउंड आती है।